एक्सीडेंट्स कैन हैपन एनीवेयर एंड एट एनी टाइम। एक्सीडेंट कभी भी और किसी भी टाइम हो सकता है। हेलो फ्रेंड्स, मैं भी द बेस्ट पब्लिक स्पीकर आज फिर हाजिर हुआ हूँ एक खास टॉपिक के साथ। आज का टॉपिक है टाइप्स ऑफ इंजरी। तो स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक से। जैसे मैं बता रहा था और आपको मालूम ही है, एक्सीडेंट कहीं भी और किसी भी वक्त हो सकता है। हमें पता नहीं बट हम या हमारे वर्कर्स कितने वर्क प्लेस एक्सीडेंट या इंजरी को होने से बचा लेते हैं। कैसे? उसे जानकर। अगर वर्कर को उसके एक्सीडेंट का काउज पता है कि किस वजह से एक्सीडेंट होगा, तो कई सारे वर्कर्स उससे अपने आप को बचा लेते हैं और जो आसपास हो उन्हें भी। ये तभी पॉसिबल होगा जब उन्हें पता होगा हम कैसे अपनी सुरक्षा करें इंजरी से बचने के लिए। हालांकि कोई चाहता नहीं है कि काम करते समय उसे हर्ट हो या चोट लगे, तो हमें उन्हें अवेयर करना है टीपीटी के ज़रिए या जो आपके साइट पे कार्य हो रहा हो उसके रिलेटेड। आज हम देखेंगे 4 मेजर काउजेस फॉर इंजरी ऑन द जॉब। नंबर 1, बैक इंजरी। बैक इंजरी आपने बहुत से लोगों को देखा होगा जो होती है जब कोई वर्कर फिजिकल ओवरलोड उठाता है। ये इंजरी होती है लिफ्टिंग की वजह से। जैसे हैवी लोड उठा लिया या फिर कोई लिफ्टिंग का कार्य जो है वो गलत हो, या फिर स्ट्रेनिंग मीन्स दबाव, बेंडिंग मीन्स झुकाव, ट्विस्टिंग मीन्स घुमाओ। तो ये सब फिजिकल या मैनुअल हैंडिंग कह सकते हो जिससे बैक इंजरी होती है। अब इससे हमें कैसे बचाव करना है, उसके लिए आपको प्रॉपर टेक्निक या फिर सही तरीका जो है उसे इस्तेमाल करना है। जैसे जब कभी आप लिफ्टिंग करते हो उससे बैंड या ट्विस्ट ना करें, और पॉसिबल हो तो यूज़ करें मैकेनिकल वस्तु लिफ्टिंग के लिए या फिर किसी की हेल्प ले लिया करें। नंबर 2, हिटिंग अगेंस्ट। ये सेकंड नंबर मोस्ट कॉमन काउज है जिससे वर्कर को इंजरी होती है। जैसे कोई मशीन चल रही है उससे मार लगना, या कोई ऑब्जेक्ट है उससे मार लगना। इसे हम पोटेंशियल हजार्ड भी कह सकते हैं। तो इससे बचाव के लिए हमें बेस्ट वे है यूज़ करें अप्रोप्रिएट प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, जैसे हार्ड हैट, आई प्रोटेक्शन, ग्लव्स, जैसे आपका कार्य हो उसके मुताबिक, और थोड़ा स्पेस बनाए रखें ऐसे इक्विपमेंट से जो आपके लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं। नंबर 3, फॉल्स। ये एक्सीडेंट भी आपने देखा होगा। तो फॉल्स से बचने के लिए सबसे मेन आप ध्यान रखें कि आपने स्लिप रेसिस्टेंट सोल वाले शूज़ पहने हो जिससे आप स्लिप होने का कारण को कम कर सके। हमेशा नीचे देखकर चले, ऐसी जगहों पर पीछे की तरफ से ना चले, बैकवर्ड से ना चले दिखावे या शो ऑफ के लिए। और ध्यान रखें जो लोड आप उठा रहे हो वो जगह लाइटिंग प्रॉपर है या नहीं, कहीं ऐसी जगह स्पाइल्स या ग्रीज स्पॉट तो नहीं। और जब स्टेयर्स सीढ़ी पर चले तो हैंड रेल्स का उपयोग करें जिससे गिरने का चांस कम हो जाए। नंबर 4, मशीन एक्सीडेंट। ये भी मेजर एक्सीडेंट की कैटेगरी में आता है। मशीन रिलेटेड एक्सीडेंट क्या है? मान लीजिए कि मूविंग होने वाली मशीन जिससे आप स्क्रीन पर देख सकते हो, जब कभी आप उसके अराउंड में काम कर रहे हो तो ऑलवेज यूज द सेफ्टी शील्ड, गार्ड और लॉकआउट प्रोसीजर, जो आपको पता ही है। अगर नहीं है तो हमारी इस वीडियो को ज़रूर देखें। और ऐसी मशीन पर तभी काम करें जब आप उसके बारे में जानते हो, ट्रेंड हो या फिर कॉम्पिटेंट हो। और कभी भी ऐसी जगहों पर ज्वेलरी या फिर लूज फिटिंग वाले कपड़े ना पहने जिसका कारण हो सकता है एक्सीडेंट। तो आज के लिए बस इतना ही। अपने जॉब पर काम करते समय छोटी छोटी चीज़ों पर ध्यान दें और सभी को इन्फॉर्म करें। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, और मन में कोई बात हो तो उसे कमेंट करें और शेयर करें हमारे इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ में और व्हाट्सएप ग्रुप में।